आज हमारे वॉशिंग मशीन वोल्टास का है, इसका नया मोटर रिपेयर मोटर लगा रहे हैं। इसका सबसे पहले हम पुल्ली को लगा देंगे। पुल्ली को लगाने के बाद 8 नंबर गोटी से इसको पूरा अच्छी तरीके से टाइट कर देंगे। उसके बाद तीनों रबड़ लगा देंगे। रबड़ लगाने के बाद बॉडी का कैबिनेट खोल लेंगे। कैबिनेट खोलने के बाद स्पिन का 8 नंबर गुटका से इसको खोल के बॉडी को फिर अलग कर देंगे। बॉडी अलग हो जाएगा, उसके बाद इसको हम मोटर को बैठा देंगे। मोटर को अच्छी तरीके से लगाने के बाद उसके बाद क्या होता है ये देख रहे हैं हम। ये पाइप कट गया है, पाइप को निकाल देंगे। पाइप को निकालने के बाद दूसरा पाइप, ये ओवरफ्लो पाइप है, ओवरफ्लो पाइप दूसरा हम नया लगा देंगे। इसको पानी ओवरफ्लो ज़्यादा हो जाता है तब पानी बाहर निकल जाता है। इसको अच्छी तरीके से साफ कर देंगे। साफ करने के बाद बॉन्ड को लगा देंगे। बॉन्ड को लगाने के बाद पाइप को फिर हम अच्छी तरीके से नीचे और ऊपर लगा देंगे। बॉन्ड को लगाने के बाद वो लग गया ओवरफ्लो पाइप। उसके बाद हम मोटर को लगाते हैं। मोटर को लगाने के बाद 10 नंबर गुटका से तीनों मोटर का नट अच्छी तरीके से बारी बारी तीनों फुल चूड़ी टाइट कर देंगे, नहीं तो वाइब्रेट करेगा मोटर। मोटर का कनेक्शन कर देंगे। कनेक्शन करने के बाद इसको अच्छी तरीके से हम टेप लगा देंगे। उसके बाद पल्सेटर का वो गियर बॉक्स और मोटर से बेल्ट को हम अच्छी तरीके से लगा देंगे। अब इसको चालू कर दें। देखिए अच्छी तरीके से एकदम साइलेंट मोड में वॉश वाला चल रहा है। वॉश को बंद कर देंगे। स्पिन वाला भी चला रहे हैं, स्पिन वाला भी चल रहा है।